जदि आपण फोन ने रिंगटोन रखा भल पाती तेबे ए भिडियोटी केवल आपण मानक पई अछि कारण आज आपण पई एमिति रिंगटोन नै कि आछि जदि आपण देखिबे निहाती भाबरे ताकू यूज करिवे एवं बहुत मजेदार हबो भिडियोटी सेति लागि शेष पर्यंत भिडियो को देखिबे तेबे रिंगटोन विषय तो जानिबा ता पूर्वरु भिडियो को निहाती भाबरे लाइक करनियंतु एवं चैनल ने नुआ अछंती सब्सक्राइब करी पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को निहाती भाबरे दबाई रखिबे कारण आपण मानकू एई भली नुआ भिडियो प्रथमे देखिबाकू मिल जिवो एवं भिडियोर कमेंट सेक्शन को जाई आपण माने बेस्ट रिंगटोन मध्ये लेखि पारिबे। फ्रेंड्स आपण जदि मजेदार रिंगटोन रखिबाकू चाहुचंती सेते लागि आपण मानन गोटे एप्लीकेशन डाउनलोड करिया पड़िबो। सिंपली से एप्लीकेशन को केमिति डाउनलोड करे जे वीडियो लास्ट रे कहि देबी तो सिंपली एप्लीकेशन को ओपन करनेबे एवं ओपन करसला परे तो देखि परथिबे एटी बहुत गुडे रिंगटोन अछि ओडिया हिंदी इंग्लिश बंगाली तेलुगु तमिल जे कोनोसी भाषार रिंगटोन आपण एटु चाहिले रखि पारिबे। तबे देखि परथिबे केते रिंगटोन एटी अवेलेबल अछि तो सिंपली मु गोटे रिंगटोन बजै के आपन को देखाई दउची। तो फ्रेंड्स देखि परथिबे एठी मते मु रिंगटोन प्ले कली जहा कि आपण सामने रे प्ले होउची बेसी सम प्ले करबी नाही सेमती केते गुडे रिंगटोन आपन को बजै के देखौची। तो फ्रेंड्स देखि परते ये भी गोटे बढ़िया रिंगटोन ए रिंगटोन भी आपण रखि परिबे बहुत गुड रिंगटोन अछि प्रति रिंगटोन म आपण को वीडियो रे देखि पारिबे नाही एवं आउ गोटे कथा एथिरे आपण मानन को ओडिया रिंगटोन मध्ये मिल जाउची आपण मान देखि परथुबे एही टैब रे आपण मान को ओडिया रिंगटोन मध्ये मिलुची आपण ता पर क्लिक करिवे जहा कि आपण सामने रे ओडिया रिंगटोन आसी जिवो जहा कि आपण देखि परथुबे एठी मध्ये ओडिया रिंगटोन बहुत गुडे अछि तो मु मध्ये गोटे दिटा प्ले करि कि आपण मान को देखाई दउची। तो देखि परथुबे केमिति प्ले होउची तो जो रिंगटोन टी आपण सेट करियो चाहुचंती ता ऊपर से रिंगटोन ऊपर क्लिक करिवे आपण सामने एई भली इंटरफेस शो करिवो। तो सिंपली आपण माने को तळे डाउनलोड बटन शो करूची ता ऊपर क्लिक करिवे आपण सामने सेट रिंगटोन अलार्म एवं से रिंगटोन मते डाउनलोड करि परिबे निज स्टोरेज को तो मु सेट रिंगटोन ऊपर क्लिक करनेबी। तो सेट रिंगटोन ऊपर क्लिक करसला परे अलाउ किछि मागिवो आपण मानन को अलाउ अलाउ करिया पड़िवो एवं भितरे आपण मानन को परमिशन मध्ये मागिवो जहा कि एठी आपण परमिशन दबाकू पड़िवो। तो परमिशन दे साला पर ऑटोमेटिक रिंगटोन टी सेट हे जिवो। तो देखि परथिबे सक्सेसफुल रिंगटोन सेट हे गला जहा कि आपण माने देखि परथिबे। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करिया पय सिंपली आपण प्ले स्टोर को जिबाक पड़िबो एवं प्ले स्टोर रे सर्च करिवे मोव कप आपण माने देखि परथिबे। तो एभलिया करी सर्च करिवे जो एप्लीकेशन आपण को शो करूची तो सेही एप्लीकेशन को आपण डाउनलोड करिया पड़िबो जहा कि आपण स्क्रीन ऊपर देखि परथिबे। तो एभलिया लोगो एप्लीकेशन न तो वीडियो पसंद लागितले वीडियो को लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब करिया को भूलिबे नाही। तो म देखाउ छ एक नुवा वीडियो रे सेतले पंत बाय।